हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ डॉक्टर मयूर साहिता एंड इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं एक इम्पॉर्टेंट ट्रायंगल के बारे में जो सिचुएटेड है ऑन टू द बैक साइड। और इसके सारे मसल्स जो है आजू बाजू के वो हमने आगे के वीडियोस में देख चुके हैं। और ये जो छोटा सा यहाँ पे आपको ट्रायंगल दिख रहा है जिसको हम जूम इन करते हैं, ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन, क्योंकि इसका जो है यहाँ पे कोई मेजर मसल्स जो है इस एरिया को कवर नहीं करते हैं, जिसके कारण लंग्स के जो साउंड जो है वो यहाँ से अच्छे से सुनाई देते हैं। तो जानते हैं इसकी बाउंड्री, इसके अंदर कंटेंट और क्या है इसकी यूज़फुलनेस। तो ये जो ट्रायंगुलर एरिया आपको यहाँ पे दिख रहा है उसको बोलते हैं ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। तो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है, ऑन टू द बैक ऑफ द थोरैक्स। वहाँ पे इसको पढ़ाया जाता है अपर लिम्ब के अंदर, क्योंकि यहाँ पे जो मसल्स उसके आजू बाजू के जो है उसको मेनली अपर लिम्ब के अंदर जो है वो कवर किया जाता है। तो सबसे पहले ये जो है हमारी वर्टेब्रा है, वर्टेब्रा का स्पाइन वाला जो पार्ट है, तो मतलब ये वाला इसो है मीडियल साइड है और इस साइड जो है वो लेटरल साइड है। तो इसकी बाउंड्री के अंदर मेनली तीन चीज़ें आती है। एक होती है उसकी मीडियल बाउंड्री, दूसरी होती है उसकी लेटरल बाउंड्री और एक है उसका बेस। तो यहाँ पे जो मसल आपको दिख रहे हैं ये है ट्रेपेजियस मसल। तो सिंपली हम बोल सकते हैं कि मीडियल बॉर्डर इज फॉर्म्ड बाय द लेटरल बॉर्डर ऑफ द ट्रेपेजियस। देन लेटरली इट इज फॉर्म्ड बाय द, ये जो स्कैपुला है उसकी मीडियल बॉर्डर है। मीडियल बॉर्डर ऑफ द स्कैपुला फॉर्म्स द लेटरल बॉर्डर ऑफ द ट्राइंगल। एंड जो नीचे का बेस है, बेस के अंदर ये जो मसल जो है उसका नाम है लेटिसिमस डॉर्सी। तो लेटिसिमस डॉर्सी फॉर्म्स द, बेसिकली उसकी जो सुपीरियर बॉर्डर है दैट फॉर्म्स द बेस ऑफ द ट्रायंगल। ये जो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन है इसके अंदर बेस में आ जाएगा लेटिसिमस डॉर्सी, उसके मीडियली में जो है यहाँ पे वो है ट्रेपेजियस, और लेटरली के अंदर हम यहाँ पे उसके मसल्स हटा दे तो आपको जो है स्कैपुला अच्छे से दिख जाएगा कि भाई जो है स्कैपुला की जो है ये मीडियल बॉर्डर जो है वो उसका लेटरल पार्ट फॉर्मेशन करने का काम करती है। अब यहाँ पे अंदर कौन से रिब्स होती है अंदर, तो यहाँ पे जो रिब्स है उसका लेवल है 6th एंड 7th रिब। कार्टेशन है, सारे मसल्स हमने यहाँ पे से रिमूव कर दिए हैं, तब जाके हमको पता चलता है कि यहाँ पे 6th और 7th रिब जो है वो आती है और कौन से इंटरकॉस्टल स्पेस जो है वो उसके फ्लोर के अंदर आ जाती है। तो 6th एंड 7th के बीच में 6th इंटरकॉस्टल स्पेस जो है वो इसमें मेन पार्टिसिपेट करती है। और इसके अंदर का इम्पोर्टेंस क्या है कि यहाँ से हमको कौन से साउंड्स जो है वो अच्छे से सुनाई देते हैं। तो इसी के जस्ट अंदर वाले पार्ट के अंदर हम देखें तो मसल्स को मैं रिमूव कर देता हूँ। तो ये जो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन यहाँ पे है 6th इंटरकॉस्टल स्पेस वाले रीजन के अंदर, तो वहाँ से हमको लंग्स का जो है वो लोअर लोब के अंदर भी जो उसका अपाइकल पार्ट है, तो ये जो लंग है उसका जो अपेक्स वाला पार्ट जो है लोअर लोब का, उसके साउंड्स जो है वो अच्छे से सुनाई देते हैं। और दूसरी हम चीज़ की अगर बात करें तो इसमें जब एक्सरेज वगैरह नहीं थे तब के टाइम के अंदर हम जो है यहाँ पे जो कार्डियक पार्ट ऑफ द स्टमक जो है, स्टमक का जो कार्डियक पार्ट है उसका साउंड भी जो है यहाँ से अच्छा सुनाई देता था। तो क्या है कि जो भी वोवेल के साउंड्स वगैरह जो है वो भी ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन से अच्छे सुनाई देते हैं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये है स्टमक का जो है ये कार्डियक पार्ट है, और इस कार्डियक पार्ट का जो है इस लेवल पे पोस्टीरियर साइड से अगर हम देखें इसको, तो पोस्टीरियर साइड से अगर हम यहाँ पे देखें तो बेसिकली थोड़ा सा मैं नीचे चला गया, 6th इंटरकॉस्टल स्पेस वाले एरिया के अंदर कार्डियक पार्ट ऑफ द स्टमक, उसके साउंड भी जो है वो अच्छे से सुनाई देते हैं। तो ये है इस वीडियो का एंड, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। थैंक्स फॉर लिसनिंग।